अगर आपके फार्म पे या जहां आपने बकरियां रखी हुई हैं वहां पे धूप पड़ती है तो आपकी बकरियों के लिए किसी नेमत से कम नहीं है। आप देख सकते हैं कि तमाम ही जानवर घास खाने के बाद अब सुकून से बैठे हैं और रेस्ट कर रहे हैं। ये नागरा बकरा जी, ये अल्लाह के हुक्म से हमने सेल कर दिया, ये जाएगा हमारा रावलपिंडी के लिए। ये नागरी बकरी अभी खा रही है और इसने जाना है सियालकोट के लिए। तो बात हम कर रहे थे धूप के हवाले से। अगर आपके फार्म पे धूप पड़ती है तो बेहतरीन चीज़ है, धूप लाजमी लगवाया करें। जिस जगह आप जानवर बांधते हैं अगर वहाँ पे धूप नहीं पड़ती तो आपके जानवर को ख़ारिश के मसाइल हो सकते हैं, ख़ारिश के जरासीम इसमें आ सकते हैं। इसके साथ हमने ये 2 मुर्गियाँ अलहदा बंद की हैं। मुर्गियों के हवाले से आज मैंने आपको अपडेट देनी है कि मुर्गियों में आ रही है बीमारी, मुर्गियों में आ रहे हैं रानी खेत की बीमारी आ रही है, जिसकी वजह से मुर्गियाँ जो है ना बीमार हो रही हैं, मर भी रही हैं। हो सकता है आपके इलाके में भी ये बीमारी आई हो, तो उससे बचाव कैसे करना, उसके लिए ज़रूरी है कि आप अपनी मुर्गियों को लहसुन और प्याज ये खिलाएँ। हमारी मुर्गियाँ बीमार हुई थी, हमने लहसुन प्याज खिला के ही उसको रिकवर किया और काफ़ी बेहतर हो गई है। मुर्गी इसमें आपको सुस्त लग रही होगी, वो दूसरी साइड पे बैठी है, करीब से आपको दिखाता हूँ। असल में मैं बकरियों को छेड़ना नहीं चाह रहा कि तमाम ये धूप में बैठी हैं, रेस्ट कर रही हैं तो ये रेस्ट करती रहें। वो देखें, वो वाली जो मुर्गी है ना वो है ढीली। तो रानी खेत की होती तो वैक्सीनेशन है, उसके बाद अगर बीमारी आ जाए तो फिर चांस ही होता है कि बच जाए। लेकिन सबसे जो अच्छी चीज़ है, सबसे जो बेहतर चीज़ है वो है लहसुन और प्याज, कि ये बारीक कुतर के आप इनको खिला दें। आज तो मैंने बड़े बकरे को भी खिलाई थी, वो सामने बैठा हुआ है। जानवर असल में कर रहे हैं रेस्ट, इसलिए मैं ज़्यादा हिलजुल नहीं करना चाह रहा ताकि ये जो है ना डिस्टर्ब ना हो और सुकून करते रहे। टाइम हो गया दिन के तकरीबन बज गए हैं जी 2-2:30 बज गए हैं। ये 4 बजे तक धूप यहाँ पे आनी है, उसके बाद फिर धूप हो जानी है ख़त्म। तो मैं चाह रहा हूँ कि ये ज़रा रेस्ट करते रहें। बड़ा ब्रीडर भी हमारा बैठा है, वो देखें मुर्गियाँ भी सुकून से बैठी हैं। तो जानवरों की ये जो जगह है ये है आइडियल ऐसे है कि सुबह जैसे ही सूरज निकलता है यहाँ पे धूप पड़ती है। धूप पड़ने की वजह से अंदर खुश्क हो जाता है। वैसे भी हमने इधर से निकाल दिया ये सुख जो है नीचे बिछाने के लिए, और शाम को ये वापस अंदर कर देंगे। दिन में यहाँ भी धूप लगती रहती है और ये खुश्क हो जाती है। या तो आप अपनी बकरियों के नीचे लकड़ी का बूरा डालें, या वो लकड़ी के पैलेट, मैं तो वो रेकमेंड नहीं करता। लकड़ी के पैलेट जो होते हैं ना, वो लकड़ी होती है सख्त, फिर उसके नीचे जो है वो गीलापन होगा, उसमें फिर स्मेल भी होनी है। अगर नीचे गीला रहेगा तो उससे ठंड भी तो चढ़ेगी फिर। बाकी अगर कोई लोग यूज़ कर रहे हैं, वो समझते हैं कि इसका फ़ायदा, तो ठीक है आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन हमारे नज़दीक सबसे सस्ता और बेहतरीन यही है कि इन्हीं का जो कचरा होता है, जो घास फूस हो गया, जो नीचे गिर गया होगा, इसी को जो है ना जी फैला दें, खुश्क हो जाएगा, उसके बाद ये बकरियों के नीचे डाल दें आप। तो अभी चलते हैं जी हम बाहर, जाके देखते हैं कोई जानवरों का रेवड़ आपको दिखाता हूँ। सुबह बल्कि हम गए हैं, हमने एक भैंस क्रॉस करवाई है और उसकी मैंने वीडियो बनानी थी, लेकिन फिर क्रॉसिंग की वीडियो मैंने कहा शायद अच्छी लगे किसी को ना लगे, इस वजह से नहीं बनाई। लेकिन उनका जो बिज़नेस है ना वो बड़ा ज़बरदस्त है। वो ऐसे ज़बरदस्त है कि वो फ्री में भैंसे पाल रहे हैं। एक बंदा उनका चराई पे होता है, वो तकरीबन 30-35 जानवर जो है ना चराई पे ले जाता है। सारा दिन उसने चराई करानी है, शाम को उसने वापस लेके आना। उसके अलावा बाकी जानवर इसी तरह वो फ्री में पाल रहे हैं और इस कमाई से उन्होंने बहुत सी ज़मीनें वगैरह ख़रीद ली हैं। अल्लाह पाक उनको जी और बरकत दें, हमारी दुआएं हैं। कहने का मकसद ये है कि मैं चाह रहा था कि आपको वो पॉइंट सिखाऊं, वो बिज़नेस का पॉइंट समझाऊं कि जिसके ज़रिए आप कम ख़र्च से, अगर आपकी कॉस्ट कम होगी तो आप बेहतर तरीके से जानवर पाल सकते हैं। यानी कि फ़ायदा तो आपको तभी होना ना कि जब आपका ख़र्चा कम हो। अगर आपका ख़र्चा बहुत ज़्यादा होगा फिर आपको बचत कम से कम होनी है। तो उसकी मैं देखूंगा, बल्कि उनकी भैंसें अगर मौजूद हैं तो मैं वहाँ से आपको वीडियो भी शेयर करूँगा। मैं जाता हूँ बाहर, ज़रा आपको आज कुछ जानवरों का रेवड़ दिखाता हूँ। और इतने में मेरी कॉल ही आ गई है एक। अच्छा जी, बात हो रही थी एंटीबायोटिक्स के हवाले से, मुर्गियों के हवाले से। मैंने आपको गाइड कर दिया है कि जी प्याज और लहसुन खिलाना है। अपने ब्रीडर को भी मैं खिलाता हूँ। आप वैसे मैं इसको पहले काफ़ी खिला चुका हूँ, लेकिन बाद में ध्यान में आया कि यार आप लोगों से भी शेयर करना चाहिए। हम जो चीज़ खुद अपने जानवर पे पहले यूज़ करते हैं, जिसका रिजल्ट मिलता है ना, उसके बाद ही आपको बताते हैं। अब आप ये देख लें, ये पानी है पिंकी की, मैंने इसके ऊपर वीडियो बनाई थी, हम डेली यूज़ करते हैं। और 1-2 लोगों ने कमेंट भी किया नहीं कि इसका कोई फ़ायदा नहीं। भाई अगर किसी को फ़ायदा नहीं मिल रहा, आप बिल्कुल ना इस्तेमाल करें, कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है। जो चीज़ हम इस्तेमाल करते हैं, हमें जिसका रिजल्ट मिलता है, हमने वही आपको बता दिया है। तो ये है कि प्याज जो है इससे हाजमा बढ़ता है। आप अपने जानवरों को खिला सकते हैं। अगर आपके पास 1 या 2 जानवर हैं या कुछ स्पेशल आपने शौक से रखा हुआ, उसको डेली के 2 प्याज लाजमी खिलाएं। उससे उसका हाजमा तेज़ होगा, भूख ज़्यादा लगेगी। इसके लिए हाजमा मसाला भी है। लेकिन क्योंकि बात हो रही थी मुर्गियों की एंटीबायोटिक्स के अलावे से, कि ये एंटीबायोटिक है, इसमें लहसुन भी शामिल है। लहसुन भी इस बकरे ने खाया, मगर ये अब अलहदा से मंगवाया कि यार वीडियो बनानी है, वो आपसे शेयर करो। जो क्लोज फार्मिंग में होती हैं उसमें ना जानवर निस्बतन ज़्यादा बीमार होते हैं बनिस्बत उन जानवरों के जो चराई पे होते हैं। जो चराई पे जानवर होंगे उन्होंने अपनी मर्ज़ी से खाना पीना है।
उन्होंने किकर भी खानी, नीम खाना उन्होंने, और इस तरह की यानी कि चीज़ें खाते हैं जो कड़वी होती हैं। अक का बूटा आपने शायद आपको अगर मेरी समझ आ जाए तो वो बहुत कड़वा होता है, तो वो भी वो खाते हैं, यानी कि उनके जिस्म में ऑटोमेटिक एंटीबायोटिक्स जो है ना वो बनते रहते हैं। ये बकरी क्रॉस कर चुका है इसलिए इसका दिमाग अभी उस तरफ ही है। ये देखें, अगर ये देखें, ये प्याज इसने खा ली, बकरी क्रॉस कर चुका है। क्रॉसिंग की वीडियो मैंने आपसे शेयर नहीं की, वो यार फिर वो अच्छा नहीं लगता, वो ना यूट्यूब पे वार्निंग आ जाती है जी उसकी। तो प्याज लहसुन मैं पहले भी खिला चुका हूँ, लेकिन आपको मैं दिखा रहा हूँ अमली तौर पे। और ये लहसुन अब है बड़ा, इससे पहले थे छोटे, वो तो मैंने खिला दी। लेकिन बात वही हो रही है कि जी क्या कहते हैं, वीडियो वो जो है ना छोटे लहसुन थे वो तो खा लिए थे इसने, ये बड़े वाला ये अब इसका दिमाग जो है ना वो उसके ऊपर ही है, बकरी के ऊपर है कि जी मैंने बकरी क्रॉस की है तो बकरी क्रॉस करवाएं। हालांकि ये क्रॉस कर चुका है, लेकिन फिर भी जो है ना आपको पता है बकरा माशाल्लाह से बड़ा है, उस तरफ ही इसका दिमाग है। इसको बांधा हुआ है, बाकी जानवर हम बांधते हैं, शाम का टाइम हो रहा है। आज की वीडियो के लिए इतना ही। आपके पास अगर मुर्गियाँ हैं तो उनको लाजमी लहसुन प्याज खिलाएं, आपकी मुर्गियाँ बीमार नहीं होंगी। ये बहुत अच्छा काम करती हैं, ये एक समझ लें कि VIP ट्रिक है जो आपको कोई भी नहीं बताएगा। ये इसको प्याज मैंने सारे खिला दिए, लहसुन ये वाला नहीं खा रहा, इससे पहले छोटे ये खा चुका है, वो फिर आप खिला सकते हैं अगर आपका जानवर खाए तो, वरना फिर आप इसको प्याज के साथ कूट के और उसमें कुछ थोड़ा सा नमक मिला के आप वो भी खिला सकते हैं। ये देखें, ये खा गया, गिराना नहीं है इसने, गिराना नहीं है भाई, बेइज्जती हो जाएगी। खा गया, ये खा गया। ये असल में बड़ा बहुत है यार, चाकू नहीं लेके आए आप? जी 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 शेरा जी, खा गया जी, रहने दो चाकू। ये लहसुन भी खा गया, प्याज भी खा गया, लेकिन बहुत ज़्यादा भी नहीं आपने खिलाना। उसकी वजह है कि लहसुन बजाते खुद गर्म होता है, तो उससे ये अगर फिर आपका बकरा बहुत गर्म हो जाएगा, तो इसको हम छोड़ देते हैं। चलो जी आप क्लोजिंग करो, जानवर अंदर बांधने हैं, शाम का टाइम हो रहा है, फिर हमने बाहर जाना, वहाँ से भी वीडियो शेयर करनी है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दिया करें, क्योंकि हम इतनी मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाते हैं और आपका एक लाइक हमारा हौसला बढ़ा देता है। बहुत शुक्रिया जी। हुआ पानी हो उसको गिरा दें, अगर आप गिराना नहीं चाहते तो फिर उसको संभाल के रख दें कमरे में। हाँ जी, क्योंकि जो है ना रात को बाहर पड़ा हुआ ये ठंडा या खो जाएगा, और उसके बाद जो है ना ये फिर काबिल इस्तेमाल नहीं रहेगा। इसको फिलहाल आप अंदर रखें। ये देखें, ये जो है ना क्लोजिंग कर रहे हैं, यही जो सुख जो है ना ये इसके नीचे हम डाल रहे हैं। ऐसे खिंडाओ ना, फिर जो है ना स्मेल होगी और ये खाका उड़ता रहेगा। आराम आराम से खींच खींच के ये कर दो। अब ये मुझे लग रहा है शायद नागरी भी हीट में आएगी, लेकिन ये लग क्रॉस रही है, तो इस वजह से इसको तो खैर हम नहीं क्रॉस करवाते। ये चेक करें जी, ये देखें, ये सबसे आसान, इससे आसान कुछ है ही नहीं कि यहीं से आपने खींच के जो है ना अंदर बिछा लेनी है, कोई दूर जाने की आपको ज़रूरत ही नहीं है।